Hello students, welcome back again. In today's video, we are going to discuss about the taxonomic hierarchy. First of all, what is taxonomy? This taxonomy is the branch of science which deals with principles and procedures of क्लासिफिकेशन मीन्स साइंस की वो ब्रांच जो क्लासिफिकेशन के प्रिंसिपल्स एंड प्रोसीजर्स को डील करती है. दैट इज विद द प्रिंसिपल एंड प्रोसीजर्स ऑफ क्लासिफिकेशन. हियर दिस taxonomy includes characterization. First of all, we see the organism, then we will characterize that organism, and then identification, identify that particular organism and assign that particular category or its place in the classification. Then after identification, क्लासिफिकेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म इज डन. उसको जो यूनिक उसकी प्लेस है क्लासिफिकेशन में उसको दिया जाता है. एंड देन आफ्टर क्लासिफिकेशन नोमेनक्लेचर इज डन. ए साइंटिफिक नेम ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म इज गिवन. दैट मीन्स दिस क्लासिफिकेशन इज नॉट ए सिंगल स्टेप प्रोसेस बट इट इंक्लूड्स ए लार्ज नंबर ऑफ स्टेप्स. And all these steps, or we can say it includes a hierarchy of steps. And here each step represents a category or a rank. हर एक जो step है वो एक rank को represent करता है या हम कहें एक category को represent करता है. And here all these steps or ranks or categories are called as taxon, or we can say it taxa. Here the word taxon is singular and taxa is plural word. Means classification के जो different steps हैं, हर एक step को हम क्या कहेंगे? That is a taxon. And all these taxon together constitute the taxonomic hierarchy. Means different जो steps हैं, different जो taxons हैं, they together form the taxonomic hierarchy. Now, how we can learn this taxonomic hierarchy? The easiest way to learn the taxonomic hierarchy is, यहाँ पे मैं आपको एक sentence बताती हूँ. You have to learn it, and on the basis of that, you can learn taxonomic hierarchy easily. That is, keep pot clean or family get sick. Very easy. That is, keep pot clean or family get sick. Means अपने जो pots है उनको clean रखो, otherwise आपकी जो family है that will sick, बीमार हो जाएगी. तो यहाँ पे जो ये words लिए गए हैं इसमें हम different taxonomic जो कैटेगरीज हैं उनको बताएंगे. यहाँ पे के फॉर कीप, यहाँ से बनता है किंगडम. दैट इज हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ क्लासिफिकेशन. देन फ्रॉम पी फाइलम, सी क्लास और ऑर्डर family as such, genus, and then as in species. So here we can see that the species, that is the smallest category. This species is the smallest category of classification, your basic unit of
classification. If we define this species, then we can define all these categories easily. Then what is species? Species हम किसे कहेंगे? Species की definition क्या होगी? Species is a group of similar individuals. Group of similar individuals. ऐसे similar individuals का group which can interbreed. जिनमें interbreeding possible है, breeding possible है sexually. And along with this can produce fertile offsprings. Produce fertile offsprings. Group of similar organism which can interbreed sexually and produce fertile offspring. जैसे अगर हम examples देखते हैं species में, that is Panthera, Tigeris. Here this Tigeris is species. Similarly Solenum, Tuberosum. Here this Tuberosum is species. And Homo sapiens. Here this is the species. So all the tigers can interbreed and produce the fertile offspring. अब अगर यहाँ पे हम देखें, जैसे आपने सुना होगा हिनी एंड म्यूल, क्योंकि कई बार इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन भी हम करते हैं. इन इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन मीन्स द ब्रीडिंग बिटवीन टू डिफरेंट स्पीसीज. जस्ट लाइक इफ यू प्रोड्यूस हिनी, मीन्स यहाँ पे अगर हम हॉर्स एंड सीएस के बीच में अगर हम मेटिंग करवाते हैं, इन दैट केस द ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस इज कॉल्ड एज हिनी. यहाँ पे हॉर्स और एस है, डंकी है, दैट बिलोंग्स टू डिफरेंट स्पीसीज. एंड बाय ब्रीडिंग बिटवीन दीज टू इंडिविजुअल, दीज टू डिफरेंट स्पीसीज, हियर द ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस इज हिनी. बट दिस हिनी इज ए स्टेराइल एनिमल, इट इज नॉट ए फर्टाइल एनिमल. मीन्स इफ यू वॉन्ट टू प्रोड्यूस हिनी, देन वी नीड दिस हॉर्स एंड सी एस. फ्रॉम हिनी अदर हिनी कैन नॉट बी प्रोड्यूस. तो इसका मतलब क्या हुआ? स्पीसीज ऐसा ग्रुप है इंडिविजुअल्स का जिसके ऑर्गेनिज्म आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं और जो प्रोड्यूस करेंगे दे विल बी फर्टाइल ऑफस्प्रिंग. वहां पे फर्टाइल ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं. तो अगर हम आगे देखते हैं फर्दर, दिस इज द स्पीसीज. देन नेक्स्ट जो है दैट इज जीनस. व्हाट विल बी जीनस? जीनस क्या होगा? इफ वी सी जीनस, दैट ए ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीसीज. ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीसीज मीन्स जो स्पीसीज हैं विच हैव सम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स, दे विल कॉन्स्टिट्यूट ए कॉमन जीनस. दैट मीन्स फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं पैंथीरा टाइगरिस, दैट इज टाइगर. पैंथीरा लियो, दैट इज लायन. एंड पैंथीरा पार्डस, लियोपार्ड. हियर दिस टाइगरिस, लियो एंड पार्डस, दीज आर डिफरेंट स्पीसीज. बट ऑल दीज थ्री डिफरेंट स्पीसीज हैव सम कैरेक्टरिस्टिक्स विच आर सिमिलर. एंड ऑल दीज सिमिलर दीज स्पीसीज आर गिवन द सेम जीनस, दैट इज पैंथेरा. सिमिलरली यू कैन सी सोलेनम, एंड अदर एग्जाम्पल
जिसे हम देखते हैं हमारा पोटैटो है, पोटैटो दैट इज ट्यूबेरोसम, मकोई दैट इज निग्रम एंड ब्रिंजल, मिलेंजिना, ऑल दीज थ्री डिफरेंट स्पीसीज ऑफ द प्लांट्स। जैसे पोटैटो है, मकोई है, ब्रिंजल है, तीनों अलग अलग स्पीसीज हैं प्लांट्स की, एंड बट दीज थ्री स्पीसीज हैव सम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स विच आर डिफरेंट फ्रॉम अदर जीनस। तो इन तीनों स्पीसीज को सेम जीनस में लिया गया है, दैट इज सोलेनम। तो हियर दिस सोलेनम एंड हियर दिस पैंथेरा, दिस रिप्रेजेंट्स ए जीनस। तो यहां पे हम कह सकते हैं जीनस क्या हो गया, ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीसीज, एक जैसी स्पीसीज जो कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स रखते हैं उनके ग्रुप को हम यहाँ पे क्या कहेंगे, जीनस। नेक्स्ट दैट इज फैमिली। व्हाट इज फैमिली? फैमिली इज द ग्रुप ऑफ रिलेटेड जीनस। फैमिली क्या होगा? ग्रुप ऑफ रिलेटेड जीनस फॉर्म्स ए फैमिली। एक जैसे जो जीनस है उनके ग्रुप को हम यहाँ पे क्या कहेंगे, एक फैमिली कहेंगे। जैसे अगर हम यहाँ पे देखें, जो हमारा ये है, अभी जो हम एग्जांपल ले रहे थे, हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको अभी हम थोड़ी देर पहले जो हमने एग्जांपल लिया था, जैसे हमने लिया था टाइगरिस एंड लियो एंड पार्डस, ऑल दीज आर डिफरेंट स्पीसीज विच आर इंक्लूडेड इन द सेम जीनस दैट इज पैंथेरा। सिमिलरली अनदर जीनस इज हियर दैट इज फेलिस, दिस लायन एंड सिमिलरली कैट दैट इज फेलिस, एंड दीज टू जीनस आर टेकन इन द सेम फैमिली फेलिडे। अगर हम इससे आगे देखते हैं तो यहाँ पे जो डॉग है दैट इज फैमिली कैनिडे, एंड ऑल दीज फेलिडे एंड कैनिडे आर गिवन कॉमन ऑर्डर दैट इज कार्निवोरा। सो वी कैन सी दैट देर आर सम कैरेक्टरिस्टिक्स विच आर कॉमन इन कैट एंड डॉग, सो दिस कैट एंड डॉग रिलेटेड एट द ऑर्डर लेवल, वाइल दिस कैट एंड लायन दे आर रिलेटेड एट द फैमिली लेवल। तो इनका लायन और कैट का फैमिली सेम होगा, वाइल कैट और डॉग का जो है वो उनका ऑर्डर है वो सेम होगा। तो यहां पे ऑर्डर क्या है? ऑर्डर इज ग्रुप ऑफ रिलेटेड फैमिली, मीन्स एक जैसी फैमिली है जिनके कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या बनाएंगे, दे विल फॉर्म एन ऑर्डर। इसी तरह क्लास दैट इज ग्रुप ऑफ रिलेटेड ऑर्डर्स, एंड फाइलम दैट इज ग्रुप ऑफ रिलेटेड क्लास, देन किंगडम दैट इज ग्रुप ऑफ रिलेटेड फाइलम। इन केस ऑफ एनिमल्स वी यूज फाइलम, व्हाइल इन केस ऑफ प्लांट्स वी विल यूज द टर्म डिवीजन इन प्लेस ऑफ फाइलम। प्लांट्स एनिमल्स में हम फाइलम यूज करते हैं, और प्लांट्स में अगर हम देखें तो वी विल यूज डिवीजन इन प्लेस ऑफ दिस फाइलम। नाउ वी विल सी
all these taxonomic categories or all these taxons. Here, these different categories, that is species, genus, family, order, class, phylum, division or kingdom. All these are all these categories show a taxonomic category, or we can call them as a taxon, and all these can be called as a taxa. Now we will understand all these taxons or categories with the help of an example. हम एक example देखते हैं कि ये कैसे एक दूसरे से related हैं और कैसे इनका group different categories को constitute करता है. जैसे अब तक हम एग्जाम्पल ले रहे थे, दैट इज टाइगरिस, दैट इज ए स्पीसीज, एंड लियो, दैट इज अनदर स्पीसीज, एंड पार्डस, दैट इज अनदर स्पीसीज. हियर दिस टाइगरिस इज टाइगर, दैट इज लायन, एंड दिस पार्डस इज लियोपार्ड. ऑल दीज आर डिफरेंट स्पीसीज which have some common characteristics. इन जिनके अंदर कुछ common characteristics हैं और इनको एक इनके कुछ common characteristics होने की वजह से इनको एक genus में include कर दिया, and that is given Panthera. So here this Panthera genus include all these three species which are different from one another but have some characteristics which are common. अब अगर हम देखें कि यहाँ पे जो टाइगर और लायन है, दे हैव मोर सिमिलरिटीज एज कम्पेयर टू लायन एंड कैट. तो यहाँ पे जो कैट है, दैट बिलोंग्स टू फेलिस जीनस. हियर दिस कैट बिलोंग्स टू फेलिस जीनस. इन बोथ द जीनस पैंथेरा एंड फेलिस, दे आर गिवन देन स्पीसीज, जीनस, ऑर्डर. That is belongs to same order, that is called as felidae. अब अगर हम देखें कि यहाँ पे इन दोनों species में ज्यादा similarities हैं as compared to lion and cat. But if we compare this lion with the dog, then this cat and lion have more similarities as compared to dog. And this dog, that is canidae. Dog belongs to order Canidae. They have common, that is here family, genus, this is similar species, then this one is genus, and this family, then after family this is order. तो यहाँ पे जो कैनिडे, जो फेलिडे और कैनिडे है, मीन्स डॉग और कैट है, दे बिलोंग्स टू सेम ऑर्डर, दैट इज कार्निवोरा. देन अदर जो ऑर्डर्स हैं लाइक जो एनिमल्स हैं, जस्ट लाइक मंकी, गिबन और गोरिल्ला, दे बिलोंग टू ऑर्डर प्राइमेटा, एंड ऑल दीज एनिमल्स बिलोंग टू सेम क्लास, दैट इज मैमेलिया. और यहाँ पे अगर हम दूसरी क्लासेस देखें मैमेलिया के साथ, जैसे बर्ड्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, एम्फीबियंस हैं, एंड आल्सो फिशेस, ऑल दीज क्लासेस आर गिवन सेम, दैट इज फाइलम कॉल्ड एज Chordata. और इसी तरह अगर हम देखें कि डिफरेंट जो नॉन कॉर्डेट्स हैं,
जिसमें आपके सारे लोअर ऑर्गेनिजम्स आते हैं। ऑल द नॉन कॉर्डेट्स एंड कॉर्डेट्स आर गिवन सेम किंगडम दैट इज एनिमेलिया। सो हियर दिस इज द किंगडम दैट इज हाईएस्ट लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन। देन बिलो दिस दैट इज कॉर्डेटा, वो क्या है एक किंगडम एनिमेलिया का फाइलम है। इन केस ऑफ प्लांट्स हम किंगडम की जगह यूज करते हैं वर्ड डिवीजन। जैसे अगर हम किंगडम प्लांटी देखें तो प्लांटी जो किंगडम है उसको हम डिफरेंट डिविजन्स में डिवाइड कर देते हैं। तो जो प्लांटी किंगडम के डिविजन्स होंगे वो होंगे एंजियोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स एंड टेरिडोफाइटा और ब्रायोफाइटा एंड थैलोफाइटा। ऑल दीज डिविजन्स कलेक्टिवली फॉर्म द किंगडम प्लांटी। इसी तरह यहाँ पे जो एनिमेलिया है दैट इज दैट रिप्रेजेंट्स ए किंगडम हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ क्लासिफिकेशन। देन दिस किंगडम एनिमेलिया इंक्लूड्स 10 और 11 फाइलम्स इन विच वन इज कॉर्डेटा। अब अगर हम कॉर्डेटा जो क्लास फाइलम है उसको देखते हैं, इफ दिस कॉर्डेटा फाइलम हैज डिफरेंट क्लासेस लाइक फिशेस, एम्फीबियंस, बर्ड्स, रेप्टाइल्स एंड मैमल्स। इन दिस क्लास मैमेलिया डिफरेंट ऑर्डर्स आर देयर दैट इज कार्निवोरा एंड प्राइमेटा। अब अगर हम सिर्फ कार्निवोरा को देखते हैं तो जो ऑर्डर कार्निवोरा है इट हैज डिफरेंट फैमिलीज। यहाँ पे तो जो हमने एग्जाम्पल लिया है दैट इज फैमिली एंड कैनिडे, ये दोनों फैमिलीज हैं जो कार्निवोरा ऑर्डर के मेंबर्स हैं। देन दिस फैमिली फेलिडे हैज अनदर टू जीनस दैट इज पैंथेरा एंड फेलिस। इसी तरह जो पैंथेरा जीनस है इट हैज डिफरेंट स्पीसीज। सो वी कैन सी दैट एज वी मूव फ्रॉम लोअर टैक्सोन टू हायर टैक्सोन द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स इंक्रीजेस बट द सिमिलरिटीज बिटवीन द इंडिविजुअल्स डिक्रीजेस। मीन्स जैसे जैसे हम लोअर टैक्सोन से हायर टैक्सोन की तरफ मूव करेंगे, यहाँ पे लोअर टैक्सोन क्या है स्पीसीज है और हायर टैक्सोन क्या है किंगडम है। तो जैसे हम लोअर टैक्सोन से हायर टैक्सोन की तरफ मूव करेंगे नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स क्या होते जाएंगे इंक्रीज होंगे, बट सिमिलरिटी बिटवीन दीज इंडिविजुअल्स जो सिमिलरिटीज है वो क्या होंगी डिक्रीज होती चली जाएगी, क्योंकि जो मेंबर्स ऑफ द सेम स्पीसीज आर मोर सिमिलर एज कंपेयर टू द मेंबर्स ऑफ टू डिफरेंट स्पीसीज। इसी तरह से मेंबर्स ऑफ द सेम जीनस आर मोर सिमिलर एज कंपेयर टू मेंबर्स ऑफ डिफरेंट जीनस। इसी तरह मेंबर्स ऑफ सेम फैमिली या सेम ऑर्डर आर मोर सिमिलर एज कंपेयर टू देयर हायर टैक्सोन। सो दिस इज द टैक्सोनॉमिक हायरार्की एंड दिस वर्ड दैट इज कीप पॉट क्लीन एंड फैमिली गेट सिक दैट इज द ट्रिक टू लर्न दिस टैक्सोनॉमिक हायरार्की। आज के इस वीडियो में इतना ही। इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंट क्लासिफिकेशन सिस्टम। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।